दोस्तों ये लड़के इस बिल में कुछ ढूंढ रहे होते हैं। लास्ट में इन लड़कों को इस बिल में कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। सबसे पहले इनमें से खड़ा एक लड़का मशीन से इस बिल को चेक करता है और उस बिल में कुछ ऐसा दिखाई देता है जिसे देखकर ये लोग चौंक जाते हैं। दोस्तों पहले तो मुझे भी कुछ समझ में नहीं आया, बाद में जो इस बिल से निकला उसे देखकर तो मेरे भी होश उड़ गए। बस आप कुछ देर रुक जाओ, आपको खुद ही समझ में आ जाए। दोस्तों ये सारे लड़के मिलकर इस बिल को खोदना शुरू कर देते हैं। दोस्तों लास्ट में इस बिल से क्या निकला जानने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में जय हिंद जरूर लिखिएगा। फाइनली दोस्तों इस बिल से ढेर सारे कोबरा सांप निकलते हैं जिसे देखकर ये सारे लड़के चौंक जाते हैं। ये सारे लड़के मिलकर इन कोबरा सांपों को एक एक करके अपनी थैली में भर लेते हैं। दोस्तों आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करके कमेंट जरूर करिएगा।